वन अमल मौला वन अमन नसी आगे सूरतमिन है ममिनू इसका नाम इसलिए है कि इसके पहले रुकू में अल्लाह ने ममिन यानी ईमान वालों के ईमान वालों के अवसाफ़ बयान किए हैं ईमान वाले कौन कौन होते हैं उनकी क्या क्या निशानी हैं तो हमें देखना चाहिए कि इनमें से कौन कौन सी निशानियाँ हमारे अंदर हैं जो नहीं हैं तो उनको हम पैदा करने की कोशिश करें ताकि हम इस लिस्ट के अंदर शामिल हो जाएँ जो लिस्ट अल्लाह ताली ने बयान किए ईमान वालों की फरमाया क़द अफल हलमनून कामयाब हो गए फलाह पा गए ईमान वाले फलाह कहते हैं ऐसी कामयाबी को कि जिसमें हर मुराद हासिल हो जाए और हर तकलीफ दूर हो जाए इसको कहते हैं फलाह इंसान की हर मुराद जो जायज़ मुराद है वो हासिल हो जाए और हर तकलीफ़ दूर हो जाए इसको कहते हैं फलाह असल फ़लाह तो आख़िरत में ही मिलेगी कि आख़िरत में इंसान को हर मुराद उसकी मिल जाएगी सारी तकलीफें दूर हो जाएंगी दुनिया में तो ऐसा नहीं होता कि हर तकलीफ़ दूर हो जाए कोई ना कोई टेंशन परेशानी रहती है लेकिन फिर भी दुनिया के अंदर भी फलाह का एक दर्जा मिलता है अल्लाह ताला फरमाते हैं कामयाब हो गए फलाह पागे ईमान वाले कौन से नंबर एक अल्लादीन फीसलातम ख़ाशून जो अपनी नमाज़ों में खुशू इख्तियार करते हैं नमाज तो पढ़ते ही हैं लेकिन नमाज के अंदर उनकी नमाज़ के अंदर खुशू होता है आजजी होती है सुकून के साथ नमाज पढ़ते हैं ऐसा नहीं कि बस वो कवे की तरह ऊपर नीचे सर मारा और चले गए बल्कि खुशबू और आजजी के साथ और तसली और सुकून के साथ नमाज पढ़ते हैं नंबर दो वल्लदीन हमार व वो ईमान वाले के जो ल से एराज करते हैं ल़् कहते हैं फजूल चीज़ को जिसका को कोई मकसद ही ना हो ना कोई फ़ायदा ना कोई नुकसान तो फजूल चीज़ों में अपना वक़्त ज़ाया करना इसको लव कहते हैं ये भी ईमान वालों की एक निशानी है नंबर तीन वल्लदीन अहमल्ज़क़ातफ़ाइलून ईमान वाले वो हैं जो अपना तस्किया करते हैं अपना तस्किया तस्किया किसे कहते हैं तस्किया कहते हैं जैसे फसल होती है ना तो फसल जो किसान लगाते हैं उनको पता है कि फसल के अंदर बहुत सारा घास और चीज़ें उग जाती हैं तो फिर वो गोडी करते हैं उनको निकालते हैं सारी उसको निकालने का क्या फ़ायदा होता है कि जो असल फसल होती है उसकी बढ़ोतरी ज़्यादा हो जाती है वरना ज़मीन में से बहुत सारी खुराक वो चीज़ें घास और वो चीज़ें खा लेती हैं फिर असल फसल जो है उसके अंदर बढ़ोतरी नहीं होती तो इसको कहते हैं तजकिया करना या दरख़त होता है फलदार दरख़त होता है तो वो क्या करते हैं कि उसकी टनिया काट देते हैं काफ़ी सारी टेनियाँ काटते हैं फिर उसका फल ज़्यादा लगता है इसको कहते हैं तजकिया करना तो हमें अपना तजकिया भी करना चाहिए हमें अपना तजकिया भी करना चाहिए रोज़ाना भी करना चाहिए कि रात के वक़्त हम अपना मुहासबा करें सोचें कि आज दिन को सुबह मैं जब उठा था तो उसके बाद मैंने क्या किया उसके बाद मैंने क्या किया नौ बजे क्या किया दस बजे क्या किया किधर गया एक एक चीज़ को याद करें और उसमें से देखें कौन सा अच्छा काम किया कौन सा बुरा किया जो अच्छा किया उस पर अल्लाह का शुक्र जो बुरा किया उस पर तोबा अस्तफार और आइंदा के लिए के ये नहीं करूँगा तो ये रोज़ाना का एहतसाब और तस्किया हो गया और मजमू लिहाज से भी हम अपना तस्किया करें अपनी ज़िंदगी में देखें कि क्या क्या चीज़ें हैं जिनको काटने की ज़रूरत है यह फजूल में मेरे साथ लगी हुई हैं उनको काट कर अलग कर दें अपनी ज़िंदगी में और वो वाला वक़्त किसी अच्छे काम में लगाएँ फरमाया कि ईमान वालों की एक अलामत यह है कि वो अपना तजकिया करते हैं वल्ली हुम फ़रूज हिम अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं और आगे फरमाया कि वल्लदीन हुम वाहद हिम, हिम राऊ पाँचवीं निशानी उनकी ये है कि वह अमानतों की हिफाजत करते हैं और माहिदों की हिफाजत करते हैं अमानत कहते हैं हर वो चीज़ जिसकी किसी आदमी ने ज़िम्मेदारी उठाई हो उसको कहते हैं अमानत किसी आदमी ने जिम्मेदारी उठाई कि मेरी ज़िम्मेदारी में तो वो उसके पास अमानत है तो अमानत की हिफाजत करना ये ईमान वालों की निशानी है तो अमानत बाज बामानतें हमारे पास अल्लाह की होती हैं और बाज बामानतें हमारे पास लोगों की भी होती हैं एक दूसरे की अमानतें होती हैं तो लोगों की जो अमानतें हों उनकी हिफाज़त करना भी और अल्लाह की जो ममानते हमारे पास हैं उनकी हिफाजत करना भी अल्लाह की बहुत सारी इमानतें हमारे पास हैं याद अल्लाह की अमानत है माल हमारे पास जो होता है हम जो कमाते हैं अगरचे हमें तनख्वाह मिलती है दिहाड़ी लगती है मजदूरी होती है लेकिन ये माल अल्लाह की अमानत है हमारे पास जान हमारी अला की इमानत है तो इनकी हिफाजत करना ये कहीं गलत चीज़ में ख़र्च ना हो जाए गलत इस्तेमाल ना हो जाए ये ईमान वालों की निशानी है वाहद हीन ईमान वालों की एक निशानी ये है माहदों की हिफाजत करते हैं एक होता है वादा एक और होता है माहिदा वा वादा यक तरफा होता है एक आदमी कहता है मैं ये काम करूँगा दूसरा दूसरे के साथ उसका तलक नहीं होता तो इसको कहते हैं वादा मुहदा दो तरफ़ा होता है दो आदमी आपस में मुहदा करते हैं कि वो भी कहता है मैं भी इस पर मुतफ़ हूँ ये भी कहता है मैं भी इस पर इसको कहते हैं मुआदा तो ईमान वालों की अलामत ये है निशानी ये है कि माहदों की हिफाजत करते हैं तो मुहदे भी दो तरह के हैं एकदे वह हैं जो लोग हम आपस में एक दूसरे के साथ करते हैं उसकी हिफाजत करना भी ज़रूरी है और एक माहे वह हैं जो हमने अल्लाह के साथ कर है। है अल्ला है। है अल्ला हैं अल्लाह के साथ कौन सा मुहदा किया हमने एक माह अल्लाह के साथ हमने वो किया है कि जब अल्लाह इंसानों को पैदा करने से पहले अभी कोई भी इंसान पैदा नहीं हुआ था अल्लाह ताला ने सारे इंसानों की रूहों को एक जगह पर जमा किया था और फ़रमाया था कि अल्सत बिरब ग क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ तो आदमी इस्सलम से लेकर आखिरी जो इंसान आएगा क्यामत के करीब उस तक सारी रूहें जमा थी अल्लाह ताली ने सबसे कहा था अल्सत बिर रब क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ काल बला सब ने कहा हाँ बिल्कुल आप हमारे रब हैं तो वहाँ पर हमने इकरार किया था अल्लाह से कि अल्लाह तो हमारा रब है हम तेरी बंदगी करेंगे फिर हम जब दुनिया में आ गए तो हमें वो याद नहीं है तो उसको याद कराने कर के लिए फिर नबी दुनिया में आ गए नबी आए और अपनी कौम को याद कराते रहे कि हमने अल्लाह से वादा किया हुआ उसके अलावा किसी की बंदगी नहीं करते ये किताबें आई ये कुरान आया ये सिलसिला चलता रहा और ये याद दहानी होती रही तो इस माहे को पूरा करना है इसके अलावा जब हम कलमा पढ़ लेते हैं ला अ महमदुर रसूल्ला तो हम एक हलफ उठा लेते हैं एक माहदा कर लेते हैं अल्लाह के साथ कि अल्लाह के अलावा किसी की बंदगी नहीं करेंगे और रसूल वसम के तरीके के खिलाफ कभी नहीं चलेंगे ये भी मुहिदा है नंबर सात वल्लीन अला सला युहा ईमान वाले वो हैं जो अपनी नमाजों की मुहाफ़त हिफाजत करते हैं पहले क्या फरमाया था कि जो अपनी नमाजों में खुशी इख्तियार करते हैं अब आखिर में फरमाया कि जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं नमाज़ों की हिफाज़त क्या है नमाजों की हिफाजत यह है कि एक तो उसको वक़्त पर पढ़ा जाए पाबंदी के साथ पढ़ा जाए ये नमाजों की हिफाजत है अगर हम वक्त पर नहीं पढ़ते तो गोया कि हमने नमाज की हफाजत नहीं की अगरचिबाद में पढ़ के वो कज़ा हो जाती है अदा हो जाती है फ़रश सर से टल जाता है लेकिन वो मुहाफ़त नहीं होती उसकी हिफाजत करना ये भी ज़रूरी है नमाज़ की तो ये ईमान वालों की इलात हैं जो इसके पहले रकूम अल्लाह ताली ने बयान फरमाई है